बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोफेसर असद सलीम शेख आपके साथ मौजूद हूँ और अपनी ज़ेर तबा किताब शजर कहानी यानी दरख्तों के साथ मुकालमों के हवाले से आज मैं जिस शजर के साथ महव गुफ्तगू हूँगा और जिसका एक इक़्तिबास आपकी नज़र करना चाहूँगा वो शीशम का दरख्त है, और उसी दरख्त जिसके साथ मुकालमा हुआ उसके नीचे और साए में मैं बैठा हुआ हूँ। मुकालमा आपकी नज़र करता हूँ। पीपल के दरख्त से गुफ्तगू करने के बाद वहाँ से रुखसत हुआ तो मैंने राहदारी से होकर कॉलेज के कदीम तरीन शजर के पास जाने के लिए कदम आगे बढ़ा दिए। वो रहायशगाहों के दरमियान नीम, सुखचैन और सफ़ेदे के पड़ोस में बहार के ताज़ा पत्ते निकाले सुकून से खड़ा था। इसके नीचे सूरजमुखी और गुल खैरा के फूल खिले थे और सामने दीवार की नुक्कड़ पर बुगन बेल के सुर्ख फूल चिमटे हुए थे। मैंने उसके करीब जाकर कहा, शीशम, तुम्हारे सब नाम कितने खूबसूरत हैं। तुम्हें शीशम कहो, टाली कहो या टाली, बहुत भले लगते हैं। और ये सब नाम अगर देखा जाए तो अपने अंदर बड़ी रुमानियत भी रखते हैं। और तुम्हें तो फ़ख्र होगा कि तुम इस कॉलेज के कदीम तरीन शजर हो, और तुम्हें उस वक्त के प्रिंसिपल हमारे दोस्त प्रोफेसर मोहम्मद अवैस साहब ने अपनी ज़मीनों से तुम्हारी शाख को, तुम्हारी जड़ को लाकर यहाँ मुंतकिल किया था। हमारे ये कहने पर शीशम बोला, जी सर, मेरे लिए तो एक एजाज़ की ये बात भी है कि मैं पंजाब का सरकारी दरख्त हूँ और हर जगह पाया जाता हूँ। अंग्रेज़ों के मुल्कों में भी होता हूँ जिन्होंने मुझे डलबर्जिया सिस्सू का नाम दे रखा है। मैं मैदानी ही नहीं, सहराई भी हूँ, कोस्तानी भी हूँ। मेरे जिस्म से पत्ते झड़ जाते हैं जब मौसम सरमा शुरू होता है, और फिर 3 माह तक मेरी शाखें सर्दी झीलती बरहना रहती हैं। फिर फरवरी में मुझ पर बहार दोबारा रंग लाना शुरू हो जाती है। मेरे पत्ते छोटे होते हैं मगर हवा में झूलते या सूरज की किरणों से चमकते हैं तो आप जैसे बाज़ोक अफराद के लिए दिल फरेबी का समा रखते हैं। मुझ पर फूल भी लगते हैं, और गर्मियों में जब मेरे साए में आकर बच्चे खेलते हैं और अल्लड़ मुटियारें पींगे डालती हैं तो मुझे बहुत राहत सी महसूस होती है। साहब, मेरी लकड़ी मजबूत और पायदार और लचकदार होती है, इसलिए फर्नीचर, अमारती सामान और बेशुमार चीज़ों में इस्तेमाल होती है। ये बड़े सगीर में जो भाप वाले इंजन रेलवे के चलते रहे ना, ये हमारे दम से चलते रहे हैं, और आज भी हम पंजाब की पहचान है। देहातों में हर ख़ानदान के दुख सुख के साथी हैं। कर्जा सर से उतारना हो तो हम कुर्बान होने के लिए तैयार हैं। गर्मी से बचाव के लिए साया चाहिए, घरेलू इस्तेमाल के लिए फर्नीचर, अमारती सामान बनाना हो तो हम हाजिर। बेशक कई सालों से हमें कोई वबा सी लग गई और हमारी आबादी घटती चली गई। ये रखवालों ने हमारी बीमारी की तरफ तवज्जो नहीं दी। ये आप ही देख लीजिए सर कि मेरे पड़ोस में मेरा एक बच्चा सोका पड़ा हुआ है, उसको कभी आपने भी उसके ऊपर तवज्जो नहीं दी। और आपका कसूर भी क्या है? ये जो आपका चौकीदार है रोज़ मेरे करीब से गुजरता है, उसने मेरी बीमारी का आपको बताया ही नहीं होगा। और बताता भी क्यों? वो इसलिए नहीं बताया होगा कि ये सूखा रहेगा और काट कर उसके काम आ जाएगा। अगर इसकी बीमारी का इलाज हो जाता तो ये यहाँ कायम दायम रहता। हाँ शीशम, बस ये हमारे अलमिये हैं कि हम खुद गर्जों ने तुम जैसे की बेकदरी की है। शीशम फिर बोला कि चले छोड़ें सर ऐसी बातों को, आप कभी कभार ही मेरे पास आते हैं तो आज मैं आपसे कोई गिला नहीं करना चाह रहा। हाँ, आपसे एक आखिरी बात करना चाहता हूँ कि गुज़श्ता 2-3 महीने की बात है कि आपने यहाँ सामने वाले लान में एक माँ बोली दिहाड़ के मौका पर खूबसूरत पंजाबी मुशायरा करवाया था।
اس میں آپ کے دوست شاعر محمد بشیر دیوانہ نے جو نظم پڑھی تھی اس کا عنوان میرے نام پر ہی تھا، یعنی ٹالی تھلے۔ میں نے ان کی پوری نظم بہت غور سے سنی تھی۔ میرا جی چاہتا تھا کہ چل کر ان کو تحسین پیش کروں، مگر صاحب میں ایک جان رکھنے والا شجر ہوں، محسوس تو کر سکتا ہوں مگر چل نہیں سکتا۔ واہ ششم، تم تو بڑے ادبی ذوق کے مالک نکلے۔ چلیں میں تمہیں وہی نظم جو ہمارے دوست بشیر دیوانہ صاحب کی ہے تمہیں سناتا ہوں، تمہاری نظر کرتا ہوں، تو سنو۔ اچی لمبی ٹالی تھلے، سجنا بیٹھ وٹائے چھلے۔ اچی لمبی ٹالی تھلے، سجنا بیٹھ وٹائے چھلے۔ نال مرن دے وعدے کیتے، ایک دوجے دے پھڑ کے پلے۔ ونگاں نال رومال وٹائے، سامنے بہ کے مار پتھلے۔ ٹانیاں دے نال دھاگے بننے، قسماں کھا کھا کلے کلے۔ گل رقیباں تکر اپڑی، ویریاں پھڑ لے ہاتھ وچ ٹلے۔ عاشقاں اتے پہرے لگ گئے، ہر نکر ہر گلی محلے۔ ٹالی تھلے اپڑن والے، ویریاں سارے رستے ملے۔ ماپیاں دا اعتبار گواچا، جگ دے تانے مینے جھلے۔ سجنا دے وچ وتھاں پئیاں، دو پاسے کچھ وس نہ چلے۔ ہجر وچھوڑے مار مکایا، رو رو پیندے گلے گلے۔ اڑدیاں کاواں ہاتھ سنیہے، سجن گھلدے سجنا ولے۔ اپنے لو تھیں لکھ لکھ رکے، رکھن کدی سرہانیاں تھلے۔ کھاون پیون چھڈ کے عاشق، پڑھن نمازاں پا مصلے۔ ہسن کھیڈن بھل گیا اکا، بن گئے کملے ہو گئے جھلے۔ ظالم عشق دا روگ اولا، شالا کسے دے پے نہ پلے۔ چھڈ دیوانیاں عشق دا جھیڑا، چل پھر چلیے ٹالی تھلے۔ بہت شکریہ۔